सुनिएगा, बड़ा मार्मिक गीत है। परमात्मा ने इस शरीर की महत्ता का वर्णन किया है, ये शरीर कैसे काम करता है, और परमात्मा का ये कारखाना बताया है, प्रभु का कारखाना, ये कारखाना चलता है शरीर के अंदर। आप हम भोजन करते हैं, किस प्रकार रस बन करके कुछ रस हमारी आंखों को चला जाता है, कुछ कानों को चला जाता है, कुछ प्राणों को चला जाता है, पूरे शरीर की रचना को किस प्रकार इसको आगे बढ़ाता है, खून बनता है, मज्जा बनती है, किस प्रकार इस शरीर में ये परमात्मा का कारखाना है। एक कारखाना आप संसार में देखते हैं, कई कारखाने हैं, कोई कपड़े का कारखाना है, कोई बर्तन का कारखाना है, लेकिन ये परम पिता परमात्मा का कारखाना ये शरीर है। वो कैसा है, गीत सुनो, मैं गीत के माध्यम से बताता हूं। हाथ कानों पर करो कोशिश ज़बाने की, शब्दों की ओर ध्यान दीजिएगा। हाथ कानों पर करो कोशिश ज़बाने की, तुम्हें आवाज आएगी प्रभु के कारखाने की, तुम्हें आवाज आएगी प्रभु के कारखाने की। हाथ कानों पर करो कोशिश ज़बाने की, तुम्हें आवाज आएगी प्रभु के कारखाने की। सदा दिन रात चलती है मशीनें कौन सी अंदर, सदा दिन रात चलती है मशीनें कौन सी अंदर, उबलने की रगड़ने की, उबलने की रगड़ने की, ध्वनि किसने निशानेगी। हाथ कानों पर करो कोशिश ज़बाने की, तुम्हें आवाज आएगी प्रभु के कारखाने की। बड़ी सुंदर पंक्तियां हैं, गौर कीजिएगा। ना गेहूं में न चावल में, न सब्जी में, न दालों में, न गेहूं में न चावल में, न सब्जी में, न दालों में, बदन में खून बनता है, बदन में खून बनता है, विधि क्या है बनाने की, बदन में खून बनता है, विधि क्या है बनाने की। हाथ कानों पर करो कोशिश ज़बाने की, तुम्हें आवाज आएगी प्रभु के कारखाने की। लहू से मांस मज्जा से बने हड्डियों के ढांचे पर, लहू से मांस मज्जा से बने हड्डियों के ढांचे पर,
पलस्तर साफ चमड़ी का, पलस्तर साफ चमड़ी का, तला देखो सजा देगी, बिना है हाथ कानों पर, करो कोशिश दबाने तुम्हें आवाज आएगी, प्रभु के कारखाने की। प्रभु के कारखाने में नसों का जाल फैला है, प्रभु के कारखाने में नसों का जाल फैला है, करोड़ों नाड़ियाँ इसमें, करोड़ों नाड़ियाँ इसमें, नहीं ताकत किनारे की, बिना है हाथ कानों पर, करो कोशिश दबाने की तुम्हें आवाज आएगी, प्रभु के कारखाने की। जो बढ़िया माल बनता है इसी में खर्च होता है, जो बढ़िया माल बनता है इसी में खर्च होता है, मगर मल मूत्र को बाहर व्यवस्था है गिराने की, मगर मल मूत्र को बाहर व्यवस्था है गिराने की, टिका है हाथ कानों पर, करो कोशिश दबाने की तुम्हें आवाज आएगी, प्रभु के कारखाने की। पथिक प्राणों के चलने से यहाँ सब काम चलते हैं, पथिक प्राणों के चलने से यहाँ सब काम चलते हैं, प्रभु के हाथ में शक्ति, प्रभु के हाथ में शक्ति है प्राणों को चलाने की, प्रभु के हाथ में शक्ति है प्राणों को चलाने की, बिना हाथ कानों में, करो कोशिश दबाने की तुम्हें आवाज आएगी, प्रभु के कारखाने की, बिना हाथ कानों में, करो कोशिश दबाने की तुम्हें आवाज आएगी, प्रभु के कारखाने